कम जी। आज आए हैं दरियाए रावी के ऊपर और दरियाए रावी की अपडेट है जी। आज सुबह सुबह 7 बजे का टाइम है, ठीक है। तो सूरत हाल आपको बताते हैं क्या है। फ़िलहाल सुबह सुबह का नज़ारा आपको दिखाते हैं। ये पानी के अंदर ये आगे जो तीन है ना, ये मगराबी खेल रही है। ये वाली, ये तीनों बहुत प्यारा जानवर है। ये वाला तीन मगराबी हैं, उड़ नहीं सकती। मैं दौड़ा इनके पीछे और लेकिन ये जो ना शरले शुरले इसको लगे हुए हैं, तो ये उड़ नहीं सकती। भागा हूँ लेकिन पानी में चले गई हैं। ये पकड़ने इतनी जल्दी पकड़ा नहीं जाता। ये मगराबी ना मस्तियाँ कर रही हैं तीनों पानी में। ये तकरीबन 2-2 किलो 1.5 किलो की मगराबी है ये वाली। ये सूरत हाल है। फ़िश का शिकार यार टावा टिला हो रहा है, वो तादाद के साथ नहीं हो रहा शिकार जो होना चाहिए। पानी तकरीबन 2 फुट डाउन हो चुका है। ये सामने आपको दिखा रहे हैं, ये सारा गंद ही गंद है। गंद की लहर है ये वाली सारी, ठीक है। तो ये सूरत हाल है दरियाए रावी की। डोरें ये लगाई हैं हमने भी एक, तो कुछ सूरत हाल नज़र आएगी तो आप भाइयों के साथ शेयर करेंगे वीडियो। तो टावा टिला दाना लग रहा है यार, किसी ना किसी को शायद छोटा लग रहा है। अभी हम तो ये पॉइंट पे बैठे हैं, टाइम शॉर्ट था इसलिए। तो ये सूरत हाल है, अड्डे को चाल मिल रही है। चलो जो भी होगा आप भाइयों के साथ शेयर करेंगे वीडियो। कोशिश यही किया करें, वीडियो लाजमी लाइक किया करें, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब किया करें। ऐसी वीडियो मिलती रहेंगी। आकिब चौधरी को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।